राम राम है सा केजीज किचन मारवाड़ी चैनल में आप सभी रो स्वागत है सा। आज आप मूंग दाल रा बड़ा बनावाला जीका बारिश के मौसम में या बचे ठंड रे महीने बहुत ही अच्छा लागे और राजस्थान रे महीने बहुत ही फेमस है। तो चलो शुरू करा मूंग दाल रा बड़ा बनावनी रेसिपी। इन्हें वास्ते 1 कप में मूंग दाल दी हूँ। पीली वाली मूंग दाल है जिन्हें मैं धो दी हूँ 2-3 बार पानी हूँ और अब इन्हें पानी रे महीने डाल डाला। तो जितनी मूंग दाल है उन्हें 2-3 कप ज्यादा पानी डालने आप इन्हें पानी रे महीने भिगोने रख डाला। 2-3 घंटा वास्ते भिगोने रखनी है जब तक मूंग दाल अपनी फूल नहीं जावे। आ देखो अपनी मूंग दाल जिकी है 3-4 घंटा रे पछी अच्छी तरह फूल गई है तो आप इन्हें मिक्सी रे महीने पीस दावाला। आ इन तरीका पानी निथाड़ ने ले लाला और इन्हें मिक्सी रे महीने डाल डाला ताकि आप अच्छे तरीका इन्हें पीस सका। और इन्हें महीने में सूखी कश्मीरी लाल मिर्ची डाली हूँ जिकी बाजार रे महीने मिल जाया करे और हरी मिर्ची डाली हूँ 2-3। अगर हरी मिर्ची कम पसंद है आपने तो आप हरी मिर्ची कम डालो। इन्हें महीने में 10-12 काली मिर्चा भी डाली हूँ। आखी काली मिर्चा डाली हूँ है। अदरक रो टुकड़ो डाली हूँ, छिलका निकालने अदरक रो टुकड़ो डाली हूँ। 1 चम्मच में जीरो डाली हूँ इन महीने। वैसे पुराना लोग तो खट्टी में पीसता था और नहीं तो पछे आप इन्हें बाजार में भी पिसवा सको। जटे आटो वगैरह आप बनवावा वटे आप पिसवा सको, गेहूं पिसावा जटे। तो आ देखो मूंग दाल अपने दरदरी सी पीसनी है। थोड़ो सा पानी डालना 2-3 चम्मच जितो रुत्ती पीसनी है दरदरी सी। अपन एकदम बिल्कुल महीन नहीं बारीक पीसनी है, दरदरी सी पीसनी। अभी इन्हें महीने में धनिया डाल दी काटने और अभी एक आप हमामदस्तो लेवाला उन्हें महीने में साबुत सौंफ डाली हूँ और 1 चम्मच जितो धानो डाली हूँ साबुत वालों। अभी इन्हें थोड़ो सो कूट देवाला हाथों। मूंग दाल रे महीने साबुत सौंफ यारो जो स्वाद है के वो बहुत ही बढ़िया आवे। तो कूट ने आपा इन्हें महीने डाल डाला है मसाला आपा। अब इन्हें महीने नमक डाला। नमक में सीधो नमक खावन वास्ते इस्तेमाल करिया करूँ जिको बहुत ही शरीर वास्ते फायदेमंद होया करे। तो आप नमक अपने स्वाद अनुसार डाल जो। या कश्मीरी लाल मिर्ची रो पाउडर है जिको डाला आपा इन्हें महीने जिको रंगत थोड़ी बढ़िया देवे और तीखोपन जिको है वो थोड़ो कम देवे। तो कश्मीरी लाल मिर्ची रो पाउडर घालाला, हल्दी रो पाउडर घालाला इन्हें महीने। तो 1/4 चम्मच जितो मैं हल्दी रो पाउडर घाली हूँ इन्हें महीने। और यान सब मसाला ने आप अच्छी तरीके मिक्स कर डाला यानी मिला डाला पीसी दाल के साथ। दाल थोड़ी सी मोटी पीस जो, एकदम बारीक मत पीस जो। अब इन्हें महीने 1 चिमटे जितो मीठो सोडा डाली हूँ और मीठो सोडा अपनी मर्जी हो तो डालो नहीं तो नहीं भी डालो, लेकिन थोड़ा सा बड़ा जी का है वे हल्का बनेला स्वाद रे महीने बहुत ही अच्छा लगेला फूलियोड़ा। अब आप तेल गरम करने रखाला और जब तेल गरम हो जावेला तो अपने आंच ने मीडियम रखनी है यानी धीमी आंच नहीं करनी है। थोड़ा तेज आंच रे महीने बड़ा ने घाल यूं जिन तरीका वीडियो में दिखाया हूँ यूं अपने बड़ा तलना है। ए देखो अपने बड़ा जी का है वे पलट ने तलना है और बड़ा अपना सुनहरा हो जावेला जब तक अपने तलना है। जरे बड़ा एकदम तली जावे के वे तेल रे माथे ऊपर आ जाया करे है तलीज ने उन्हें आपा निकाल दे वाला। और देखो झाराऊ निकाल दिया हूँ और आपा दूसरो तीसरी बार भी मैं बड़ा ने इन तरीका तड़ूला। तो देखो वीडियो रे मैंने जिन तरीका दिखा रही हूँ उन तरीका बड़ा तलना है। आंच ने मीडियम माथे रखना है और सुनहरा होने तक बड़ा तलना है। तो ये देखो मूंग दाल रा बड़ा जिका है वे अपना बनने तैयार हो गया है। बहुत ही स्वादिष्ट बड़ा बढ़िया है। अब मैं इन्हीं गरम तेल रे मैंने थोड़ी सी हरी मिर्ची भी तली हूँ। हरी मिर्ची रे साथे उनमाते नमक लगाने बड़ा बहुत ही स्वादिष्ट लगे। तो ये देखो थोड़ा सा हरी मिर्ची चटकन लाग जावे जब तली जाए तो उनमें आप ढक्कन रख सको और इन तरीकों हरी मिर्ची तल देनी है अपने और गैस बंद कर देना। अब इन्हें हरी मिर्ची माते मैं नमक घाल दी हूँ। अब आप इन्हें बड़ा साथे परोस सको हो। तो ये देखो मूंग दाल रा बड़ा बारिश के मौसम रे महीने या पचे ठंडी रे मौसम में बनाओ और कमेंट बॉक्स रे महीने मैंने जरूर बताइजो आ रेसिपी आपने केड़ी लागी और चाय रे साथे जरूर खाईजो। मैं मिला अगले वीडियो माते।